जी अस्सलाम वालेकुम। लो प्यारे भाई, बच्चे का शौक करें, आउट क्लास स्टैंडर्ड, अल्लाह के हुक्म से इससे अच्छे क्या होंगे बच्चे। ये 7-7 पर 6-6 पर की पट्टी है, चेक करें, रंग इसको लगा हुआ है। जी प्यारे भाई, शौक करें, प्योर सियालकोटी बच्चा, आउट क्लास स्टैंडर्ड का, रंग इसको लगे हैं, ये देखें जी आप। ठीक है जी, पलाई में भी अच्छे हैं और तगड़े बच्चे हैं। जी ब्रदर, ये बच्चे का शौक करें ज़रा, ये देखिए जी, रंग लगा हुआ है इसको, माशाल्लाह आउट क्लास, अल्लाह के हुक्म से। जी ब्रदर, ये टैडी बच्चे का शौक करें आप, चेक करें, 4-4 पर का बच्चा है टैडी, माशाल्लाह से। जी ब्रदर, ये बच्चे का शौक करें, टैडी बच्चा है, ये देखिए नंबर वाली कड़ी इसको डली हुई है। 2 बच्चे हैं जिनको नंबर वाली कड़ियाँ डली हैं मेरे भाई, 13 बच्चे हैं और बच्चे 100% है। जी प्यारे भाइयों, शौक करें ज़रा आप बच्चों का, माशाल्लाह से शौक करें आप। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता कर ले। लोकेशन लाहौर शहर, कार्गो आल पाकिस्तान मेरे भाई हो जाएंगे। ये बच्चे का शौक करें, ये बच्चा प्योर फिरोजपुरी है, ये देखिए प्योर टैडी बच्चा। ये बच्चा नंबर वाला, शौक कर लें आप।